हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप सब। उम्मीद करते कि आप सब ठीक ही होंगे। फैमिली द किचन्स में आपका स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर दीजिए। यहाँ पर आपको बेस्ट कुकिंग टिप्स मिलती रहती है और मिलती रहेगी। वीडियो अच्छी लगी हुई तो उसे एक लाइक कर दो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बाजू वाले बेल आइकन को दबा दो ताकि हमारी वीडियो आपको पहले मिल सके। और कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। तब तक के लिए टेक केयर एंड